जब भी आपके बिना रात होती है तब दीवारों से अक्सर बात होती है। सन्नाटा पूछता है हमारा हाल हमसे, तो आपके नाम से ही शुरुआत होती है। सितारों को भेजा है आपको सुलाने के लिए, चांद आया है आपको लोरी सुनाने के लिए। सो जाओ मीठी ख्वाबों में आप, सो जाओ मीठी ख्वाबों में आप, सुबह सूरज को भेजेंगे आपको जगाने के लिए। शुभ रात्रि दोस्तों।